बाघमारा के BCCL एरिया 06 अंतर्गत ईस्ट बसूरिया कोलियरी में संचालित खेमका कोरियर्स आउटसोर्सिंग कंपनी में 75% स्थानीय ग्रामीणों को रोजगार उपलब्ध कराने की मांग को लेकर अंचल कार्यालय में दो पक्षीय वार्ता हुई। ये वार्ता सीओ कमल किशोर सिंह एवं ईस्ट बसूरिया ओपी प्रभारी उपेंद्र कुमार की मौजूदगी में जिप सदस्यों एवं खेमका कोरियर्स आउटसोर्सिंग कंपनी के प्रतिनिधियों के बीच हुई। वार्ता में जिप अध्यक्ष शारदा सिंह के प्रतिनिधि शेखर सिंह ने खेमका कोरियर्स आउटसोर्सिंग कंपनी में 75% स्थानीय ग्रामीणों को रोजगार देने की मांग रखते हुए कहा कि खेमका समेत BCCL के सभी आउटसोर्सिंग कंपनी द्वारा 75% स्थानीय ग्रामीणों को रोजगार नहीं देती है तो जिप सदस्यों द्वारा सभी आउटसोर्सिंग कंपनी का चक्का जाम किया जाएगा। वही वार्ता में मौजूद खेमका कोरियर्स आउटसोर्सिंग कंपनी के साइट इंचार्ज W आलम ने कहा कि कंपनी में 75 स्थानीय लोगों को रोजगार दिया गया। इनका आधार कार्ड भी अंचल कार्यालय में जमा किया गया है। फिलहाल रोजगार देना संभव नहीं है। कंपनी में मशीन व गाड़ी आने के बाद ही लोगों को रोजगार दिया जा सकता है, जिस पर जिप सदस्यों ने आपत्ति जताया और कंपनी का चक्का जाम करने की बात कहने लगे। अंततः वार्ता में खेमका कोरियर्स आउटसोर्सिंग कंपनी के प्रतिनिधियों ने जिप सदस्य मोइसराफिल उर्फ लाला की अनुशंसा पर तत्काल 8 स्थानीय ग्रामीण को रोजगार एवं 2 माह में 2 स्थानीय ग्रामीण को रोजगार देने पर लिखित सहमति जताई। खेमका कोरियर्स जो आउटसोर्सिंग कंपनी है वहाँ नियोजन को लेकर के माननीय जिला परिषद सदस्यों के द्वारा धरना दिया गया था और काम बंद करवाया गया था। तो उसी के संदर्भ में वार्ता बुलाई गई थी दोनों पक्षों की, जिसमें प्रबंधन के लोग भी उपस्थित थे और दूसरी ओर से हमारे जिला परिषद अध्यक्ष उपाध्यक्ष के प्रतिनिधि और अन्य जिला परिषद सदस्यगण उपस्थित थे। उसमें स्थानीय लोगों को रोजगार देने की मांग की गई थी उनके द्वारा, जिससे जो आसपास के विस्थापित लोग हैं जहाँ पर ये कंपनी चल रही है वहाँ 8 लोगों को तत्काल रोजगार देने पर सहमति बनी है और भविष्य में और उनकी आवश्यकता के अनुसार 2 अन्य लोगों को और रोजगार दिया जाएगा जो विस्थापित हैं। एक आउटसोर्सिंग प्रबंधक है जो हमारे जिला परिषद से 16 इसराफिल लाला के यहाँ पड़ता है, उसमें हम लोग डिमांड किए। खाली वहाँ का ही बात नहीं है, पूरा बाघमारा प्रखंड में जितना भी आउटसोर्सिंग कंपनी चल रहा है सरकार के गाइडलाइन के अनुसार अगर 75% नियोजन स्थानीय आदमी को नहीं मिला तो तमाम जिला परिषद सदस्य एक आउटसोर्सिंग का चक्का जाम करेगा। वार्ता भी चल रही है, वार्ता में अगर नहीं मानेगा तो फिर हम लोग आगे कार्रवाई करेंगे। वार्ता भी चल रहा है। मुद्दा है क्षेत्र संख्या 16 का जिला परिषद का नियोजन के लिए। उनका कहना है कि यहाँ पे बाहरी लोग को काम कराया जा रहा है, जबकि मैंने खुद 75 से ज़्यादा आधार कार्ड लाकर लोकल का CO साहब को दिए हैं और ये जांच का विषय है। हम सारे लोग स्थानीय रखे हैं, लोकल रखे हैं, झारखंड सरकार के गाइडलाइन के हिसाब से 75% से हम रखे हैं। उसके बाद भी ज़बरदस्ती हम पर दबाव बनाया जा रहा है जिला परिषद क्षेत्र संख्या 16 जिला परिषद के द्वारा, लेकिन हम लोग स्थानीय रखे हैं और ये जांच का विषय है। कहीं भी हम फॉल्ट होंगे, अगर नहीं होगा तो फिर हम लोकल को नियोजन देंगे, लेकिन ऑलरेडी मेरा सारा स्थानीय है। उनका डिमांड है स्थानीय को नियोजन के लिए दे चुके हैं, उसका मैं जांच के लिए भी हम CO साहब को ला कर दिए हैं जांच का विषय।